الرجيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وصحبه وبارك وسلم اللہ تعالی کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور پیدا ہونے کا فخر عنایت عطا فرمایا الحمدللہ یہ فخر رشک انبیاء نکلا مزید برائے کرم ہوا کہ اللہ تعالی نے قرآن جیسی نعمت سے وابستہ فرمایا اولیاء اللہ کے دامن سے وابستہ فرمایا اور تجدید ایمان کے لیے ہمیں یہاں پر جمع فرمایا انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کی مدد سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رسالت کے فیضان سے اولیاء اللہ کے ولایت کے فیضان سے انشاءاللہ تعالی آج مشتمل دین کی سیریز جو ہے انشاءاللہ تعالی اس کو شروع کرتے ہیں اور اس میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اولیاء اللہ نے مشتمل دین کو دین میں ضروری شامل کیوں کیا اور اس کی حکمتیں کیا ہے اور اس کی ترتیب اس طرح کیوں ہے اور یہ ضروری کیوں ہے. اولیاء اللہ سمجھاتے ہیں کہ مشتمل دین پانچ بتائے گئے: عقائد، آداب، عبادات، معاملات اور تاجرات. یہ پانچ مشتمل دین اس طرح ہے جیسا کہ آپ بتائے کہ یہ جو دین میں شامل ہے مگر دین کی حفاظت کے لیے، دین کو سنبھال کے رکھنے کے لیے اگر آپ کی نظر اس مشتمل دین پر نہیں ہوگی اور اس مشتمل دین میں جتنے پانچ چیزیں ہیں اگر اس کے اوپر آپ غور و فکر اور اس کو درست نہیں کرو گے تو آپ کا دین ہاتھ سے پھسل کر نکل جائے گا. یہ دین نکل جائے گا. تو کیا بتایا پہلے؟ عقائد، عقیدہ، آداب، عبادات، معاملات، تاجرات. اور اس کی مثال دیکھیں، ایسا سمجھا دے گی ایک گھڑا ہے جس میں دودھ بھرا ہوا ہے. تو آپ کیا ہے؟ آپ وہ دودھ سے کیا ہو رہا، آپ کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، آپ کیا پیٹ بھر رہا ہے، آپ کے گھر والوں کو پلا رہی، آپ کی زندگی چل رہی ہے اس دودھ سے، اس گھڑے پر دودھ میں. اب وہ دودھ کا گھڑے میں دودھ تو ہے مگر پانچ اگر سوراخ ڈال دے تو دودھ کیا ہو جائے گا؟ پورا کا پورا نکل جائے گا. تو جو پانچ سوراخ ہے اگر یہ مستمل دین نہیں کمپلیٹ ہوگا ہمارا، مستمل دین اگر دین میں شامل ہم نہیں کریں گے تو ایک ایک سوراخ سے نکلتے جاؤ. تو پانچوں کو بھی کریکٹ کرنا ہے تو ترتیب بتائے، سب سے پہلے کیا درست کرنا، دوسرا کیا درست کرنا، تیسرا کیسا درست کرنا، کیونکہ ایک کے اوپر ایک لیئر کے ساتھ اگر آپ کمپلیٹ کرو گے تو وہ مکمل ہوگا. عبادت بغیر عقیدے اور ادب آداب کے مکمل نہیں ہوتی. آداب عقیدہ نہیں سمجھیں گے تو ادب نہیں کر سکتا. تو سب سے پہلے کیا بتایا گیا کہ سب سے پہلے عقیدہ درست کرنا ہے. عقیدہ ورڈ لیا گیا عقد سے. عقیدے کے معنی کیا بتایا گیا کہ گجوڑ پیدا کرنا، گلفی ڈالنا، دو علیحدہ ذات کو ملا دینے کا نام، دو علیحدہ ذات کو ایک کر دینے کا نام ہے عقیدہ. یہ عقیدہ بتایا گیا اولیاء اللہ کے سمجھا ہے یہ عقیدہ. اب اس کی مثال بھی ہے، عقد نکاح دیکھے. اب وہ دو علیحدہ ذات کیا ہے؟ ایک لڑکا ہے، ایک لڑکی ہے، دونوں کو ایک کر دینا تو اس کا عقد کراتے ہیں، عقد نکاح کراتے ہیں، شادی کرتے ہیں. وہ شادی کرنے کا کیا ہے؟ وہ پروسیجر ہے، وہ طریقہ ہے. وہ طریقہ کیا ہے؟ ہر ایک ذات سے الگ الگ طریقے عقیدے کے. ایک ذات دوسری ذات کا عقیدہ کرنے کے لیے، عقد کرنے کے لیے ذات تو ذات ڈیپینڈ کرتا. اب ایک لوہے سے لوہے کو ملانا ہے تو اس کو شادی نہیں کراتے، اس کو ویلڈنگ کرتے. ایک ڈوری سے دوسری ڈوری کو ملانا ہے تو اس کو ویلڈنگ نہیں کرتے، اس کو کیا کرتے؟ اس کو گھیٹی مانتے. ایک لڑکے اور لڑکی میں شادی کرنا ہے، دونوں کو چپکانے دیتے فیوی کال لگا کے، اس کا کیا کراتے؟ نکاح کراتے، شادی کرتے. تو ہر ایک ذات ڈفرینٹ ڈفرینٹ ذات سے عقیدہ کرنے کے الگ الگ ذریعے ہیں.
तो अब अकीदा अल्लाह और उसके रसूल के साथ हमारे लिए कैसा होना चाहिए, उसका भी एक जरिया है। अब उसका जरिया क्या है, वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये जरिए से, इस कलीमे के जरिए से हमारा और अल्लाह का अकीदा पूरा होगा, हमारा और अल्लाह का रिश्ता पूरा होगा। ये जो रिश्ता है अल्लाह के साथ, ये अगर बीच में ना हो तो अकीदा दुरुस्त नहीं होगा। तो इसको दुरुस्त करने के लिए वो क्या तरीका है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब मिसाल समझाने के लिए, मियां बीवी की शादी जब हो जाती है, वो अकीदे में आ जाते हैं तो निकाह करते हैं। जैसा ही निकाह करते हैं, रिश्ते में आ जाते हैं, तो अब वो औलिया अल्लाह फरमाते हैं किसी भी रिश्ते को देर पा कायम रहने के लिए क्या करना चाहिए। अब एक अकीदा हो गया, हस्बैंड और वाइफ का रिश्ता हो गया, शादी हो गई, वो देर पा कायम, हमेशा तो कायम कोई भी रिश्ता नहीं रहता, अल्लाह और बंदे का और अल्लाह और उसके रसूल के साथ ही रिश्ता जो रहने वाला है वो अजल से भी है, वो अबद तक रहेगा, अल्लाह और उसके रसूल का रिश्ता। हर रिश्ता दुनिया में जो है एक वक्त के लिए, एक थोड़े टाइम के लिए वो ख़त्म हो जाता। माँ बाप का भी एक रिश्ता रहता, माँ बाप हो जाते, इंतकाल हो जाता, फिर वो रहते नहीं वहाँ पर। मियाँ बीवी का रिश्ता भी अलग हो जा सकते, तो आदमी मर गया सब रिश्ते ख़त्म हो जाते दुनिया से उसके, वो रहता एक नाम बेटा था वो था, मगर जो देर पा खयाम, मिसाल औलिया अल्लाह इसलिए मियाँ बीवी की ज़्यादा देते हैं क्योंकि यहाँ पर अच्छे से समझ में आ रहा। तो हस्बैंड और वाइफ में एक रिश्ते में देर पा खयाम होने के लिए क्या करना पड़ता है, उसको हुकूक़ अदा करना पड़ता है, हुकूक़ अदा करना पड़ता है। अगर कोई बंदा, कोई आदमी हुकूक़ अदा नहीं करा अपनी वाइफ का, तो रिश्ता ज़्यादा देर तक टिक सकता, नहीं टिक सकता। अगर कोई बीवी अपने हस्बैंड का हुकूक़ अदा नहीं करी ज़्यादा देर तक, वो रिश्ता रह सकता, नहीं रह सकता। अब वो हुकूक़ क्या है, क्या है, अब दो, अब इसमें भी बताया गया अकीदा कैसा होगा, इसमें दो हुकूक़, एक ईमान है, एक अमल है, एक ईमान है, एक अमल है। अब ईमान कैसा है और अमल कैसा है, मियाँ बीवी के उसमें अकीदे को समझने के लिए हम मिसाल से समझने की कोशिश कर रहे हैं, ईमान कैसा है, अमल कैसा है। ईमान कैसा है, बाएतबारे शौहर, बीवी के दिल में शौहर के सिवा किसी की मोहब्बत नहीं रहना, बाएतबारे शौहर, यह इंपॉर्टेंट है। ईमान क्या है, मुकदम है, अपर रखा गया, और अमल क्या है, मौकर है, उसके बाद रखा गया। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, ईमान है अकीदे में, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, ईमान है। कि उसमें क्या बताया गया, बाएतबारे शौहर, शौहर अब मान ली उन्हें उसको, अब शौहर मानने के बाद उसके दिल में किसी और को शौहर नहीं मानना, उन्हें किसी और की मोहब्बत नहीं रहना, ये अकीदा इंपॉर्टेंट है। अगर ये अकीदा निकल गया तो पूरा सबका जब ही टूट जाता रिश्ता, वो अख्त क्या है, टूट जाता। क्या उन्हें बोलता, उन्हें मेरे दिल में उन्हें भी है बोले तो, उन्हें बोलता कोई बात नहीं बेगम सो जाओ, बोलता वहां से धक्के मार के निकाल देता उन्हें उसी वक्त, उसी लम्हा, जिस तरह जब जैसा ही जबान से निकाल दिया, उन्हें बोलता निकल यहां से। अब आ जाओ अमल हो गया, अब अमल हो गया, खाने में नमक कम डाल दी, थोड़ा थोड़ा आराम से सो जा रही, कामा ने सुन रही, घर को बच्चों को ने संभाल रही, अब ये इसमें चलता। अब रिश्तेदारों के साथ वो कभी लड़ ले रही, मैं सो जाती हूँ, वो रही, ये क्या है, अमल है, ये अमल है। अमल में अगर ऊपर नीचे हो तो उन्हें बोलता जान दो थक गई शायद, जान दो बहुत मेहनत करी शायद, जान दो तबीयत खराब है शायद। अब ये क्या एक्सक्यूजेस एक दूसरे पे, हस्बैंड भी ऐसा हरकत करा तो बीवी बोलती जाने दो, बोलती अमल में। मगर दिल अगर ये बोली कि भाई मेरे दिल में तो उन्हें है, तुम भी है, उन्हें भी है बोले तो तब भी जूते खाती, और उन्हें है बोले तो तब भी जूते खाती, निकाल के फेंक दिया जाता। तो इसी तरह अल्लाह ताला के साथ भी, अल्लाह ताला को ही इला मानना, अल्लाह के सिवा गैर को भी इला मांगेंगे तो हमारा अल्लाह ताला के साथ अकीदा जल्दी से जल्द टूट जाएगा। तो हम क्या कर रहे हैं, हम सबसे पहले अल्लाह ताला को छोड़कर गैर को माबूद बनाकर बैठे हुए। अब हम बज़बाने हाल तो नहीं बता रहे, मगर बज़बाने हम जबान से तो नहीं बता रहे, मगर बज़बाने हाल ये बताया जा रहा है कि मैं इन्हें भी, इससे भी हाजत पूरी होती है, उससे भी हाजत पूरी होती है, इससे भी हाजत पूरी होती है। मगर अल्लाह ताला बता रहे हैं कुरान में कि इन्ननी अलल्लाह, इन्ननी अलल्लाह, ला इलाहा इल्ला अना फाबुदिन अकीमुस सलात लिज़िक्री, मैं अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई इलाह नहीं है, बस तुम मेरी इबादत करो, बस तुम मेरी इबादत करो और जिक्र करो, नमाज कायम करो और जिक्र अदा करो। तो अल्लाह ताला सामने से बता रहे कि मैं तुम्हारा इलाह हूं,
अब अल्लाह ताला से और हमारा रिश्ता कैसा कायम हुआ, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ये हमारा रिश्ता कायम हुआ। वहां पर हक दुआ था, वो अकीदा और अमल आया। अब यहाँ पर हमारा कैसा हुआ, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो अल्लाह ताला बता रहे कि मैं अब यहाँ पर भी अल्लाह ताला के भी हुकूक है और बंदे के भी हुकूक है। अब अल्लाह ताला का हुकूक क्या है और बंदे का हुकूक क्या है, अगर ये समझ गए और एक दूसरे के हुकूक अदा करें तो अकीदा कायम रहेगा देर पा हमेशा के लिए। तो हम क्या कर रहे हैं, अपने अकीदे को दुरुस्त कर रहे हैं। तो अकीदे को जब दुरुस्त करना होता है तो हुकूक अदा करना होता है। तो हम बिया बीवी के हुकूक समझे कि पहले मोहब्बत न रहना दिल में किसी के, और जो हुकूक दिए गए, अब मियाँ के हुकूक क्या है कि उसको घर दे, जो कुछ भी खाने को मिला उसके साथ शेयर करे, ये करे, और क्या है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है कि दिलजोई करे, दिलजोई करे। ये हुकूक है मर्द का औरत के ऊपर। औरत का भी हुकूक है कि उसकी अमानत की हिफाजत करे, अमानत जब बुलाए जब आ जाए, ये हुकूक है, ये बताया औली अल्लाह। तो ये एक दूसरे के पूरे करेंगे तो देर पर कायम रहेगा। अब हम अल्लाह और उसके रसूल, अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुकूक हम पूरे करें और अल्लाह हमारे जब हुकूक पूरे करेगा तो हमारा रिश्ता भी देर पर कायम रहेगा, हमारा रिश्ता भी देर पर। अब अल्लाह ताला उसके हुकूक तो पूरे कर रहा, हम बोल रहे नहीं कर रहा बोल रहे, मगर अल्लाह ताला कुरान में फरमा रहा इन्नी अल्लाह, मैं अल्लाह हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाह, मेरे सिवा कोई इलाह नहीं है, मेरे सिवा कोई हाजी रवा नहीं है कोई भी, तुम मेरी इबादत करो, तुम्हारी तमाम हाजतों को पूरी करने वाला मैं हूँ, तुम्हारी तमाम जरूरतों को पूरी करने वाला मैं हूँ, तुम्हें पैदा करने वाला भी मैं हूँ, तुम्हें बड़ा करने वाला भी मैं हूँ। जब तुम अपनी माँ के पेट में थे तभी भी हमने तुम्हारी सूरत डिसाइड की, तभी भी हमने तुम्हें बताया कि तुम किस तरह मर्द हो गए या औरत हो गए। ये तुम्हारी जितनी भी हाजत थी हमने पूरी की है। ये अल्लाह ताला कुरान में फरमा रहे, और अल्लाह ताला और आगे कुरान में फरमाते सल्लु अलैल हबीब, सूरे हूद आयत नंबर 6, वमा मिन दाबतिन फिल अर्जी इल्ला अलल्लाहि रिस्कुहा व यालमु मुस्तकर्रहा व मुस्तौदहा कुल्लुन फी किताबिन मुबीन सदकल्लाहु अलीउल अज़ीम। और जमीन में कोई चलने फिरने वाला जानदार नहीं मगर यह कि इसका रिस्क अल्लाह के जिम्मे करम पर है, और वो इसके ठहरने की जगह को और उसके अमानत रखने की जगह को भी जानता है। हर बात किताब रोशन यानी लोहे महफूज में दर्ज है। अल्लाह ताला क्या बोल रही, अल्लाह ताला अपना हुकूक पूरा कर रही, अल्लाह ताला बोल रही आसमान और जमीन में चलने फिरने वाली जो कोई भी चीज है, जितनी भी चीज है, हर किसी का रिस्क मेरे जिम्मे में है, मैं पूरा करता हूँ, रिस्क मैं पहुंचाने वाला हूँ। हम बोलते हैं रिस्क, नौकरी करे तो रिस्क आता, काम करे तो रिस्क आता, अच्छी पढ़ाई करे फुल डिग्री रही बड़ी कंपनी में जॉब है तो रिस्क आता। अल्लाह ताला बोले तेरी को तेरे उससे कुछ लेना देना नहीं है, रिस्क की जिम्मेदारी मेरी है, तेरा काम कसब करना है, मगर अल्लाह ताला ने तकदीर को कसब को तकदीर पर फौकियत नहीं दी, कसब तू कर। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने मेरा रिस्क मेरी कोशिश में छुपा कर रखा है। कोशिश क्या, कसब क्या, कोशिश करना, छुपा कर रखा है मगर कोशिश में नहीं है। जब तू कोशिश करेगा तो अल्लाह ताला तुझे अता करेंगे, तेरा वहां रहेगा मौजूद, मगर वो देने वाली जात कौन है, वो अल्लाह ताला ही है। कई लोग कई कोशिश करते, कई मेहनत करते, थक जाते सुबह से लेकर शाम तक काम करते, मगर क्या है वो काम में फंसे हुए, क्यों, वो अल्लाह ताला की चाहत को नहीं समझा। अल्लाह ताला बोला मैं राजी हूँ, तू भी मैं राजी हूँ बोल, उन्हें बोलता नहीं मैं राजी हूँ मैं कर ले रहा हूँ काम, इसमें फंसे हुआ है अब पूरा नहीं होता। तो अल्लाह ताला हदीस में बोला समझाए, एक तेरी चाहत है एक मेरी चाहत है, होगा वही जो मेरी चाहत है, अगर तू वो करे जो मेरी चाहत है तो मैं तुझे वो अता करूंगा जो तेरी चाहत है, अगर तू ऐसा ना करे जो मेरी चाहत है मैं तुझे उसमें फंसा दूंगा, तुझे उसमें फंसा दूंगा जो तेरी चाहत है, फिर होगा वही जो मेरी चाहत है। तो हम क्या कर रहे हैं, हम फंसे हुए दुनिया के कामों में, हम तो फंसे हुए दुनिया के कामों में। अब अल्लाह की चाहत क्या थी, अल्लाह की चाहत यह थी कि बंदा बोले
ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह को इलाह जाने, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल जाने, ये अल्लाह की चाहत थी। ये अल्लाह की चाहत को छोड़कर इन्हें कामों में लग गया। और क्या बोला, अल्लाह की ये चाहत थी। अल्लाह ताला बता रहे कि बोल रहे मैं राजी हूं, बोल। इन्हें बोल रहा मैं इज कर लेता हूँ ना अल्लाह, मैं आ रहा हूँ नमाज पढ़ने आ रहा हूँ, मगर मैं कमा के आता हूँ, मैं नौकरी करके आता हूँ, इंपॉर्टेंट मीटिंग अटेंड करके आता हूँ, ये हो गया तो भी नमाज पढ़ लेता हूँ, अब इसमें फंसे हुए। मगर अल्लाह ताला क्या बोले, मैं अता करने वाला हूँ। अब ये करेगा बंदा तो ये अकीदा दुरुस्त होगा। अकीदा क्या दुरुस्त होगा, अल्लाह तो अपना हुकूक पूरा कर रहा। हम यहाँ पर दलील बता रहे, आसमान जमीन में चलने फिरने वाले हर चीज का रिस्क अल्लाह ताला, रिस्क अल्लाह ताला के जिम्मे करम है, अल्लाह ताला की जिम्मेदारी में, और इसके ठहरने की जगह और उसकी अमानत रखने की जगह को भी जानते। अल्लाह को मालूम है तू कहाँ पर है, तू कौन सी पोजीशन पे है, सब पता है। तुझे कहाँ पर पहुंचाना है, कहाँ पर देना है। मैं इंडिया में था तो मिल रहा था, मैं दुबई में आ गया तो नहीं मिल रहा, मैं दुबई में था तो मिल रहा था। अरे अगर मैं इंडिया चलेगा तो इंडिया में नहीं होता भाई, कारोबार नहीं होता। अरे तू जहां ठहरे हुआ तुझे वहां पर अल्लाह ताला अता करेगा। तू जहां पर होगा वहां तुझे तेरा रिस्क आएगा। अगर तू खबर के गड़े में भी है तो अल्लाह तेरी जो हाजित है वो अल्लाह का, तू ईमान वाला है तो अल्लाह तेरी हाजित वहां पर पूरी करेगा। तेरी हाजित क्या थी, युसब्बितुल्लाहु लजीना आमनू बिलकौलिस साबित। ये इसके तहत अल्लाह ताला खबर में हमारी नजात पहुंचाएंगे। अगर हम साबित कदम रहे, अगर हम साबित कदम नहीं रहे तो हमारी दुनिया में भी, फिल हयात दुनिया वल आखिरा, हमारी हयात दुनिया में भी हमारी भलाई नहीं होगी, आखिरत में भी हमारा खसारे में रहेंगे हम, अगर हम अल्लाह ताला के हुकूक सही अदा नहीं करेंगे तो। अल्लाह पहले तो अब समझेंगे, अल्लाह ताला अकीदे को समझने के लिए, अकीदा तो समझ के एक रिश्ता है, किसके तहत, बिखली ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब अल्लाह ताला अपना बता रहे हैं कि मैं पूरा कर रहा हूँ, कुरान से बता दे रहे कि देख मैं सब दे रहा हूँ तुझे, और ये सब लिखा हुआ है किताब रोशन में, तकदीर पूरी लिखी हुई है तेरी कि तुझे कितना मिलना है, तू कब तक जिंदा रहेगा, तेरी क्या उम्र होगी, तू क्या काम करेगा, ये सब लिखे हुआ है। तो तू क्यों फिक्र कर रहा है, तुझे किस बात की जल्दी है, तुझे और क्या चाहिए। मैं जो चाहता हूँ क्या मैं तुझसे बेहतर तेरे लिए कुछ चाह सकता है, कोई जैसा मैं चाह सकता हूँ तेरे लिए। क्या हमारे लिए और बेहतर हम चाह सकते हैं, जैसा अल्लाह ताला जो 70 माओ की मोहब्बत से ज्यादा मोहब्बत करता है हमारे लिए, क्या उससे बेहतर भी हमारे लिए कोई हो सकता है। तो हम अल्लाह ताला की रजा पे राजी क्यों नहीं है, अल्लाह ताला के दिए हुए पे राजी नहीं हो रहे, क्यों नहीं हो रहे, हमारा अकीदा दुरुस्त नहीं। हम अल्लाह को राजिक नहीं बोले, हम अपने आप को राजिक ठहर गए। अकीदा दुरुस्त करना है यहाँ पे, अल्लाह को राजिक मानना है। अल्लाह ताला बोले मैं दे रहा हूँ तेरे को, अब जब बता रहे हैं तो गारंटी नहीं है। अब अकीदा क्या है, और एक इसको समझने के लिए, अकीदा एतखाद और यकीन का नाम है। आप बताया गया अकीदा एतखाद और यकीन का नाम है जिसके पीछे कोई दलील मौजूद हो। अकीदा कब होता, एक दलील के तहत। और दलील क्या मिली, अल्लाह ताला कुरान में सूरह हुद में बता दिया मैं राजी हूं। अब ये दलील दे दी अल्लाह ताला, मैं बता दिया कि मैं दे रहा हूं, कहीं भी मत जा। अब ये दलील मिलने के बाद और जब ये सब देखने के बाद, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा बताने के बाद अगर हम मुड़ गए तो फिर हम बकबक्ति में आ जाएंगे। तो हम क्या है, दलील आ गई तो हमारे अकीदे को दुरुस्त करने आए। और यकीन ईमान हो जाए, जैसा हमारा अकीदा एक दलील के तहत हमारा यकीन पूरा हो जाएगा तो हमारा अकीदा दुरुस्त होगा। और यकीन कैसा आएगा हमें, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनमें ला इलाहा इल्लल्लाह से अकीदा दुरुस्त होगा। इसके अलावा कहीं और कोई जरिया नहीं है। मूसा अलैहि सलाम ने जब बोला हे अल्लाह मुझे तेरी तारीफ करने का जरिया बता जिससे मैं जल्द से जल्द तेरे करीब हो जाऊं, तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बोले ये तो सबको दिया है ना तरीका, मुझे कुछ खास बता। मूसा अलैहि सलाम बोले ये एक ही तरीका है, इसी के तहत बंदा मेरे करीब आ सकता है, इसी के तहत बंदा मुसलमान हुआ, इसी के तहत मोमिन हुआ, इसी के तहत मोहसिन होगा, इसी के तहत सालहीन में शुमार होगा, सिद्दीकीन में शुमार होगा, शोहदा में शुमार होगा, और नबीन भी जो है वो लेकर आए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नहीं भेजा हमने किसी नबी को सिवाय इसके कि वो दावत दे कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
पहले आते थे नबी आकर दावत देते थे ला इलाहा इल्लल्लाह की, जब उनके ऊपर ईमान ला लिया जाता था फिर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बताते थे। वक्त की कमी है, इंशाल्लाह ताला इसको आगे भी कंटिन्यू करेंगे, मगर एक बात मैं और एक बताते हुए अपनी बात को मुकम्मल करता हूँ। ये तो अल्लाह ताला बता दी कि मेरा ये मैं इननी अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह इल्ला अना, ये तो अल्लाह ताला ने हुकूक बताया, ये अल्लाह का हुकूक है कि हमारी पूरी हाजतों को पूरी कर रहा है और दलील भी है उसकी और पेश कर रहा है और हम देख भी रहे हैं कि पूरा हो रहा है। अब हमारा क्या हुकूक है एज ए बंदा, हमारा क्यों हुकूक है? अल्लाह ताला हमसे क्या चाह रहे हैं, हम क्या हुकूक करें? अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं वल असर इन्नल लजीन आमनु वामिलुस सालिहाति वतवासो बिलहक वतवासो बिसबर वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर। असर के वक्त की कसम खा रहे हैं अल्लाह ताला और जमाने की कसम खा रहे हैं। असर का वक्त वल असर से क्या बताया गया? जमाने के भी बताया गया और असर के वक्त भी बताया गया। अब जब कसम क्यों खाते हैं भाई? कोई कसम क्या खाते? कसम एक खास इंपॉर्टेंट बात करना है और हम भी बोलते ना भाई यकीन ना हो रहा मेरे को, सच्ची बोल रहे, मैं सच बोल रहा हूँ, मगर मेरे सच को पुख्ता करने के लिए मैं उसके ऊपर कसम भी खाता हूँ। मैं बोला भाई मैं अभी खाना खा गया, कसम खा के बोलो, खाना खाया सच्ची बोला था मैं, अब कसम खा के बोल रहा हूँ भाई मैं खाना खा के आया, तो अब क्या हो गई? वो बात को पुख्ता करने के लिए कि इसमें कुछ भी अदला बदली नहीं हो सकती, ये हो गया सो हो गया है। तो अल्लाह ताला फरमाने वल असर, तमाम की तमाम कसम खा के बोल रहा हूँ, तमाम की तमाम इंसानियत खसारे में, तमाम की तमाम इंसानियत खसारे में, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए और नेक अमल करे, अमले सौले करे, सालेहीन का अमल करे और हक की दावत दे और उस पर सबर करे। ये तो हमारा क्या है? हम चाह रहे हैं कि अल्लाह ताला हमारी हाजतें पूरे करे, ये हमारा तकाजा है अल्लाह ताला से कि हमारी हाजत पूरे करे। बंदे का तकाजा है कि अल्लाह हमारी हाजत पूरे करे और अल्लाह हमारी हाजतें पूरी कर रहा है, मगर अल्लाह का भी एक तकाजा है कि बंदा उसके लिए कुछ करे, तभी होगा ना। दो तरफा अगर काम होगा, हुकूक अदा हो गए तो अकीदा मुकम्मल होगा, अकीदा पुख्ता होगा। तो बंदे का जो तकाजा था कि अल्लाह हाजत पूरे करे वो तो पूरा कर रहा है। अब अल्लाह ने जो तकाजा किया कि बंदा क्या करे? बंदा ईमान लाए और अमले साले करे। अल्लाह ताला कई मर्तबा कुरान में फरमा रहे ईमान लाओ और नेक अमल करो, ईमान लाओ नेक अमल करो, ईमान लाओ नेक अमल करो। क्योंकि ईमान क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जैसे अकीदे में हमने देखा कि अल्लाह ताला हर चीज़ माफ़ करने को तैयार है मगर शिर्क माफ़ नहीं करेगा। जैसे अकीदे में हमने देखा था मिसाल पे हस्बैंड एंड वाइफ में वो काम वाम कोताही करी, लापरवाही करी, उन्हें कुछ भी ना मिलता चला लेता, मगर उन्हें बोला मेरे दिल में कोई और है, मेरे दिल में किसी और को भी शरीक करी, उन्हें शौहर मानी किसी और को भी, तो क्या करता? निकाल के फेंक देता। तो अल्लाह ताला भी बोला इन अल्लाह ला यग़फिरु अन युशरिका बिही व यग़फिरु मा दूना ज़ालिका लिमन यशा। तो अल्लाह ताला कुरान में फरमाया गया समंदर के झाग के बराबर कहीं भी कितने भी हो गुनाह है तुम्हारे, अमल में कोई कोताही और कुछ भी मसला नहीं है, मैं माफ करने तैयार हूं, मगर सिवाय शिर्क के मैं कोई चीज माफ नहीं करूंगा। अगर शिर्क मैं माफ नहीं करूंगा, सिवाय शिर्क के मैं कुछ भी माफ कर सकता हूँ, अल्लाह ताला रहमान और रहीम है कुछ भी माफ करेगा, मगर अल्लाह ताला मुशरिक को माफ नहीं करेगा। तो हम हुकूक हम क्या कर रहे हैं और अमल साले क्या है? सालेहीन का अमल करना है। सालेहीन का अमल क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो अगर हम अल्लाह ताला के सिवा अगर गैर को माबूद भी जात जाने या मालिक भी जात जाने तो ये शिर्क है। और ये क्या है? इसमें क्या है? माने नजात हमेशा के लिए जहन्नुम है। अगर इसके ऊपर अगर नहीं टिके, इसके ऊपर नहीं टिके तो हमेशा के लिए जहन्नुम। अगर इससे बच जाए तो अल्लाह ताला हमेशा नजात दिला देते अपने। तो अल्लाह, इसी के साथ मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। इंशाल्लाह ताला इसको कंटिन्यू करेंगे, आगे समझेंगे कि ईमान और अमल क्या है। और अल्लाह ताला से दुआ है कि कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक फरमाए, हर दो के अमल में इखलास अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारा अकीदा सही और दुरुस्त कर दे। अल्लाह ताला जिस तरह हमारा अकीदा रहने का हक है उस तरह अकीदा बना दे। जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अकीदा रहने का हक है उस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अकीदा बना दे। जिस तरह औलिया अल्लाह के साथ अकीदा रखने का हक है उस तरह
और ये अल्लाह के साथ अल्लाह ताला हमें अकीदा बनाने के लिए तौफीक अता फरमा। वास्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इन अल्लाह व मलाइकातुहु युसल्लूना अला नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। बिफज़लिका सुब्हानक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अल मुरसलीन अलहम्दुलिल्लाह।